नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफ सिरप्स के इस्तेमाल के बारे में, एक छुपे खतरे के बारे में। कफ सिरप्स के यूज़ से हमें लगता है कि ये हमारी बीमारी को ठीक करते हैं, बट क्या ये असल में सच है? से कफ सिरप्स में अल्कोहल होता है जो कि शरीर के लिए हार्मफुल होता है, खास करके बच्चों और टीनेजर्स के लिए। इंटरनेशनल एजेंसी के सर्वे के हिसाब से कफ सिरप्स एडिक्शन को बढ़ा सकता है, जो कि लंबे समय में किया जाए तो जानलेवा साबित हो सकता है। चले कि कफ सिरप्स को हम रिस्पॉन्सिबली यूज़ करें एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल की गाइडेंस के अंदर। आपको ये वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट सेक्शंस में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू सो मच।